ये है एक नॉटी अलार्म क्लॉक। यस, नॉटी। ये रिमोट कंट्रोल कार जैसे दिखता है लेकिन है नहीं। हम लोग इस पे अलार्म सेट करते हैं। मैंने इस पे अलार्म सेट कर दिया है। अभी हम लोग जाते हैं सोने। मेरे को नींद से उठाना सबसे डिफिकल्ट चीज है इस दुनिया की। देखते ही अलार्म क्लॉक उठा पाता है। A few moments later. रुक इधर। भाई किधर जा रहा है? रुक यार, इतनी अच्छी नींद आई थी। ये अलार्म क्लॉक, ए भाई ऐसा कैसे कैसे अलार्म क्लॉक्स आने लगे यार, सोने भी नहीं देते। नींद में पकड़ा पकड़े खेलने लगा ये। मेरे को बहुत नींद आई है, मैं वापस सोने जा रहा हूँ। लेकिन ऐसे और खतरनाक टेक प्रोडक्ट्स के लिए सब्सक्राइब